एक आदमी रोड पर घायल पड़े पक्षी को अपने घर लेकर आया। कुछ ही दिन में वो लगभग ठीक हो गया। तब उसने एक बुजुर्ग से पूछा, ये पक्षी थोड़ा उड़ नहीं पा रहा, क्या मैं पास मौजूद पहाड़ी पर इसे छोड़ दूं, जहां इसके बिरादरी के और भी पक्षी हैं? उन पक्षियों के साथ इसका मन लग जाएगा। तब बुजुर्ग ने कहा, जब तुमने इसे बचाया है तो इसे मरने के लिए मत छोड़ो, क्योंकि इसे कमजोर और असहाय देखकर इसी के बिरादरी वाले इसे चैन से जीने नहीं देंगे, इसे नोच नोच कर खा लेंगे। दोस्तों, उस दिन जीवन की कड़वी बात समझ आई। अगर लोगों को भनक तक लग गई कि आप कमजोर हो गए हो, तो आपको अपने तरीके से नोचना, नीचा दिखाना शुरू कर देंगे। इसलिए भले अकेले में घुटकर मर जाओ, लेकिन अपने आप को किसी के सामने कमजोर साबित मत होने देना, क्योंकि आपकी असहाय स्थिति का केवल फायदा उठाया जाएगा, न कि मदद की जाएगी। बात से सहमत हो तो लाइक और शेयर करें।